दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि टेक्नो स्पार्क 6 को मोबाइल का लाउडस्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इसका बैक ढक्कन खोल ले। बैक ढक्कन खोलने के बाद इसके पेज खोल ले। तो दोस्तों इसका लाउडस्पीकर नीचे होता है तो इसलिए नीचे वाले पेज खोलने हैं और इसके ये स्टील वाला जो कवर है इसके ऊपर जितने पेज है ये खोल ले। बिल्कुल ऊपर पेज खोलने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों पेज खोलने के बाद इसका ये स्टील कवर हटा दे और इसके बाद इसके नीचे वाला जो एक ब्लैक कलर का कवर है छोटा सा ये हटा दे। इसी में आपका लाउडस्पीकर होता है। तो दोस्तों ये आपको बाज़ार से बआसानी मिल जाएगा। अगर ये पूरा ड्रम ना मिले तो इसमें सिर्फ जो स्पीकर लगा होता है उसको निकाल कर उसमें लगा ले, या अगर पूरा मिलता हो तो पूरा नया लगा ले। इस पर उस पर ये स्टील वाला कवर रख कर इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। इसमें अक्सर छोटे बड़े पेच होते हैं, जहाँ से छोटे पेच निकाले थे वहाँ पर छोटे पेच लगाए और जहाँ से बड़े पेच निकाले थे वहाँ पर बड़े पेच लगा ले। इसके साइडों पे अक्सर छोटे पेच होते हैं तो वहाँ पर छोटे पेच लगा ले। दोस्तों पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर रख दे और इसको फिट कर दे। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।